गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे। So let us begin with a new chapter, chapter number 10. The name of the chapter is Pet Animals. Pet Animals. हम सब एनिमल्स को तो पेट्स बना के अपने घर में नहीं रख सकते। अभी हम शेर को रख सकते हैं पेट एनिमल? नहीं। तो आप ऐसे कुछ ऐसे जानवरों के नाम बताएं जिसको हम पेट एनिमल्स की तरह अपने घर में अपने पास रख सकते हैं। तो डॉग, यस, डॉग को हम पेट एनिमल की तरह रख सकते हैं। ओके, तो गिव मोर एग्जांपल, आप सब बताएंगे। So let us begin the chapter. Scooby is my pet dog. Scooby कौन है? मेरा pet dog है। Scooby wags his tail when he sees me. जब भी वो मुझे देखता है, वो अपनी पूंछ हिलाता है। He guards our house. हमारे घर को गार्ड करता है। We love Scooby. हम अपने डॉग स्कूबी से प्यार करते हैं। Many of my friends have pets. बहुत सारे मेरे दोस्तों के पास पेट्स हैं। क्या है? फिशेस। प्रिया के पास क्या है? फिशेस हैं। पेट एनिमल फिश है। रॉबर्ट हैज अ स्मॉल टॉर्टोइस। रॉबर्ट के पास क्या है? टॉर्टोइस है। लीजा हैज अ पैराकिट। पैराकिट होते हैं छोटे छोटे बर्ड्स, छोटी छोटी बर्ड्स, जैसे कि पैरट हो सकता है और भी छोटी बर्ड्स। लीजा डज नॉट कीप हर पैराकिट्स इन। लीजा जो है वो अपनी बर्ड को, अपने पैराकिट को कभी भी पिंजरे में नहीं रखती है। लीजा एंड अ पैराकिट, रोबोट एंड हिज टॉर्टोइस, सबकी फोटो है। प्रिया एंड हर फिशेस। यू कांट कीप अ लॉयन एज अ पेट एट होम। क्या आप कभी शेर को अपने घर में पेट की तरह रख सकते हो? नहीं रख सकते। शेर तो हमें खा जाएगा अगर हमने उसको रखा तो। फिर हम कहाँ रहेंगे? हम तो मर जाएंगे। तो कैन यू टेल व्हाई? क्या आप जानते हो क्यों? Think of some more animal that cannot be kept as pet. तो ऐसे ही शेर के अलावा भी बहुत सारे जानवर हैं जिसको हम पेट की तरह नहीं रख सकते। तो उनके कुछ उदाहरण दीजिए आप। तो चलो शेर, टाइगर, ओके टाइगर, एलिफेंट, हाँ जी एलिफेंट को भी हम पेट की तरह नहीं रख सकते। फॉक्स, यस फॉक्स को नहीं रख सकते। वुल्फ, वेरी गुड। बियर, वेरी गुड। थिंक अबाउट मोर। ऑल पेट्स नीड अ प्लेस टू लिव इन। हर एक पेट को अपना घर चाहिए रहने के लिए। कोई भी हो, डॉग का भी एक डॉग हाउस आता है। फिशेस को तो हमें पानी में ही रखना है। फिशेस को कहाँ रखते हैं हम? एक्वेरियम में। एक्वेरियम में, जैसे कि फोटो है ना, ये एक्वेरियम की। अब रैबिट्स को भी रखते हैं पेट में, तो उनके लिए भी एक छोटा केज आता है, उसमें रखते हैं। फिशेस आर केप्ट इन एट एक्वेरियम। कहाँ रखते हैं फिशेस को? एक्वेरियम में। रैबिट्स लिव इन अ हच। रैबिट्स कहाँ रहते हैं? हच में, इसमें। A dog sleeps in a kennel. डॉग कैनल में रहता है। Give our pet good food and clean water. हम अपने पेट को साफ पानी और साफ सुथरा खाना देते हैं, खाने को गुड फूड देते हैं, अच्छा खाना देते हैं। Keep our pet clean. हम अपने पेट्स को साफ रखते हैं। We keep them their houses, homes clean. उनके घरों को भी हम साफ रखते हैं। We play with them. हम उनके साथ खेलते हैं, उनको प्यार देते हैं। We take our pet to a doctor when they fall ill. हम अपने जो जानवर हैं उनको भी कहाँ लेके डॉक्टर के पास लेके जाते हैं जब भी वो सिक हो जाते हैं, इल हो जाते हैं। डॉक्टर हु ट्रीट्स एनिमल इज कॉल्ड अ वेट। जो डॉक्टर जानवरों का इलाज करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? वेट। द वेट गिव्स मेडिसिन फॉर आवर पेट। वेट क्या? उनको दवाइयाँ देते हैं हमारे पेट्स को। वी लव अवर पेट्स। हम अपने पेट्स को बहुत प्यार। तो थैंक यू प्यारे बच्चों। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो प्लीज गिव मी सम एग्जांपल्स ऑफ एनिमल्स which we can keep as pets and which we can't keep as pets. Thank you.
Let's meet in an let's meet in our another session. So please like, share, and subscribe. Thank you.